नमस्ते दोस्तों, मैं आशीष मौर्य। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं हमने पावर ट्रैक खोला हुआ है। दोस्तों, हमने पार्ट 1 में आपको दिखाया है कि इसके गियर बॉक्स से बहुत तेज़ आवाज़ आ रहा था, तो इसी को हमने खोला हुआ है। इसमें जो गियर ख़राब थे उसको हम ला दिए हैं। दोस्तों, अगर पार्ट 1 आपने वॉच नहीं किया है तो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं कि इसका गियर बॉक्स कैसे ओपन होता है। तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं हमने ये गियर ला दिए हैं। दोस्तों, हमने नया गियर नहीं लिया है, हमने सेकेंड हैंड गियर लिया हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं, ये सेकेंड हैंड गियर है और ये पुराना वाला है। ये आप देख सकते हैं यहाँ से ये टूटा हुआ है, यही दो गियर ख़राब थे। और दोस्तों, ये नया वाला गियर है। तो ये हमने सेकेंड हैंड गियर लिया है, इसी को हम लगाने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं हमने गियर बॉक्स को अच्छे से साफ़ सफाई कर लिया है। अब हम गियर बॉक्स को फिट करने वाले हैं। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, सबसे पहले इस गियर को ऐसे उल्टा डालेंगे और फिर यहाँ से ये सीधा हो जाएगा ऐसे। तो हम काउंटर फिटिंग कर रहे हैं। अब इस गियर के अंदर ये नीडल बेयरिंग लगा हुआ है, इसको लगा देंगे और यहाँ इस सॉकेट को लगाना है। अब काउंटर को अंदर डालेंगे। ये इस तरह से सॉकेट को हमने पहना दिया है। अब यहाँ पर इस गियर को लगाएंगे। तो हमने जैसे गियर को निकाला था वैसे बारी बारी सभी गियर को लगा लेंगे। तो यहाँ ऐसे सभी गियर को लगाएंगे। ये वाला हिस्सा आगे की तरफ रहेगा। और दोस्तों, यहाँ एक ये छोटा सॉकेट रहेगा और इसके आगे एक ये गियर लगेगा, ये वाला, ये हिस्सा आगे की तरफ रखना है। यहाँ पर इसको ऐसे पहना देना है। सभी गियर को डालने के बाद काउंटर को अच्छे से बैठा लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं पूरा सेंटर ले लिया है। अब इसको बैठा देंगे। इधर आगे उठा भी आगे। दोस्तों, यहाँ थोड़ा सा उठाकर सेंटर कर लेंगे, बहुत ही आसानी से काउंटर बैठ जाएगा। ये हमारा काउंटर अच्छे तरीके से बैठ चुका है। अब दोस्तों, इसका लॉक वाशर लगाएंगे। लॉक वाशर लगाने के बाद इसके चकनट को अच्छे से टाइट कर देंगे। यहाँ चकनट अच्छे से टाइट हो जाएगा। चकनट टाइट करने के बाद इसको लॉक कर देंगे। अब दोस्तों, यहाँ आएंगे, मेन शाफ्ट लगाएंगे। तो मेन शाफ्ट में सबसे पहले इसके छर्रे को लगा लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये सब इसके छर्रे हैं। तो यहाँ हमने ग्रीस की सहायता से छर्रे को चिपका दिया है। अब दोस्तों, इसको हम टेफ्लॉन लगाकर पैक कर देंगे, जिससे कि हमें लगाने में आसानी होगा। इसका छर्रा जो है कि गिरेगा नहीं। ये आप देख सकते हैं टेफ्लॉन इस तरह से लगा लेंगे। ये हमने अच्छे से टेफ्लॉन लगा लिया। अब इस मेन शाफ्ट को बैठाएंगे यहाँ ऐसे। तो यहाँ सबसे पहले बेयरिंग का एक कॉलर है, उसको लगाएंगे, ये वाला। इसको ऐसे लगाना है और उसके बाद इस गियर को लगाना है। इस गियर में ये हिस्सा आगे रहेगा। ये इस तरह से आहिस्ते आहिस्ते बैठाना है।
अब इसके बीच वाले को लगाएंगे यहाँ पर ऐसे, और इसके ऊपर से ये कंगनी लगाएंगे और ये वाला गियर लगेगा इस तरह से। तो दोस्तों ये हमारा बैक गियर और 1 नंबर का गियर हो गया। अब इसके बाद दूसरे नंबर का गियर लगेगा। ये आप देख रहे हैं, ये दूसरे नंबर का गियर है। तो इसको लगा लेंगे इस तरह से। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरह से लगेगा। ये गियर हमारा लग गया। अब दोस्तों ये जो हमारा टूटा हुआ गियर था, इसको लगाएंगे 3 नंबर का। ये इस तरह से लग जाएगा। ये हमारा पूरा गियर लग चुका है। अब मेन शाफ्ट के आगे का लॉक लगा देंगे। तो यहाँ इस लॉक को लगा लेंगे आगे से, लॉक को अच्छे से बैठा देंगे। ये हमारा मेन शाफ्ट पूरा अच्छे तरीके से फिट हो चुका है। ये बैठ गया लॉक। मेन शाफ्ट फिट करने के बाद अब हम टॉप पिनियन को लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं। अब यहाँ हम टॉप पिनियन को लगा लेंगे। यहाँ हल्के हल्के चोट देकर इसको बैठा लेना है। थोड़ा इसको सेंटर करना होता है। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही आसानी से हमारा टॉप पिनियन बैठ जाएगा। दोस्तों ये 1 नंबर और बैक गियर है। यहाँ आपका बैक गियर लग जाएगा और यहाँ से जब इस पर लगेगा तो ये 1 नंबर हो जाएगा। और ये जो है ये 2 नंबर का है। ये 2 नंबर लग गया। यहाँ से ये 2 नंबर लग जाएगा। और ये जो है तीसरा चौथा है, तो तीसरा इस पर लगेगा और टॉप चौथा इस पर लग जाएगा। तो इस तरह से हमारा ये गियर बॉक्स पूरा अच्छे तरीके से फिट हो चुका है। अब दोस्तों लो हाई गियर को लगाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं, इस गियर को ऐसे लगाना है। यहाँ पर ऐसे ये बैठता है। दोस्तों इसमें भी हमने छर्रा लगा लिया है और इसमें भी हम टेफ्लॉन लगाएंगे। तो यहाँ अच्छे से टेफ्लॉन लगा लेते हैं। अब इसको हम पीछे से बैठाएंगे। यहाँ ऐसे सेंटर करने के बाद चोट देकर इसको बैठा लेंगे। ये हमारा बैठ गया। अब इसके पीछे वाले लॉक को लगा देंगे। यहाँ इस लॉक को लगा लेना है। ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों हम यहाँ शिफ्ट रॉड लगाएंगे। तो यहाँ जो लो हाई का गियर है, इसमें 2 स्प्रिंग लगता है, एक इधर से और एक ऊपर से। तो यहाँ अंदर गोली है, इसमें हम स्प्रिंग लगाएंगे। पहले शिफ्ट रॉड लगा लेते हैं। तो ये लो हाई गियर का फार्क है, इसको लगा लेंगे। तो यहाँ ऐसे इसको फिट करना है। अरे कल करें, अरे हिसाब से कर सेट कर। ये कहाँ पे कट लिया? हाँ बराबर बराबर कुछ सेट कर खाली हाथ से।
हम चेक करो। हाँ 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 हाँ, बस बस बस। देखिए ना, हाँ दिखाता है। तो दोस्तों यहाँ हमारा लोहाई का शिफ्ट रॉड फिट हो चुका है। अब हम गियर वाले शिफ्ट रॉड को लगाएंगे। तो यहाँ ऐसे फार्क को लगाना है। और ये 2 नंबर का फार्क है। और ये 4 नंबर का फार्क है। यहाँ ऐसे लगाना है। तो ये आप देख सकते हैं ऐसे शिफ्ट रॉड का फिटिंग होता है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। इस बोल्ट को लगाना है। ये आपका 10 नंबर का बोल्ट है, इसे अच्छे से टाइट भी करना है। अब दोस्तों यहाँ ये जो बीच वाला शिफ्ट रॉड है इसमें एक पिन लगा हुआ था, तो इस पिन को भी हम लगाएंगे। इसको थोड़ा अंदर करने के बाद पिन को लगाना है। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कौन सा पिन लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये एक बहुत छोटा सा पिन है, इसको लगा देंगे। इसको लगाने से दोस्तों क्या है कि डबल गियर नहीं लगेगा। अब यहाँ इस वाले शिफ्ट रॉड को भी फिट कर लेंगे। तो यहाँ ऐसे इसको सेंटर करना है। ये इस तरह से सेंटर करने के बाद इसके 10 नंबर बोल्ट को लगा देंगे और सभी बोल्ट को अच्छे से टाइट करना है। और ये आप देख सकते हैं साइड से स्प्रिंग लगाने के बाद इस बोल्ट को टाइट कर देंगे। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं हमारा पूरा गियर बॉक्स फिट हो चुका है। हमने अच्छे से इसको फिट कर लिया है और दोस्तों इसमें आवाज़ आने का कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।